Hi, today I wrote something, a poem called हताशा से एक व्यक्ति बैठ गया था by विनोद कुमार शुक्ल and I want to share it in my voice. हताशा से एक व्यक्ति बैठ गया था। हताशा से एक व्यक्ति बैठ गया था। व्यक्ति को मैं नहीं जानता था। व्यक्ति को मैं नहीं जानता था। हताशा को जानता था। इसलिए मैं उस व्यक्ति के पास गया। मैंने हाथ बढ़ाया। मेरा हाथ पकड़कर वो खड़ा हुआ। मेरा हाथ पकड़कर वो खड़ा हुआ। मुझे वो नहीं जानता था। मुझे वो नहीं जानता था। हम दोनों साथ चले। हम दोनों एक दूसरे को नहीं जानते थे, केवल साथ चलने को जानते थे।